श्री कृष्णा श्री कृष्णा श्री कृष्णा श्री कृष्णा गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः तस्मै श्री गुरवे नमः। ततः साधन निर्मुक्तः सिद्धो भवति योगिराट तत्स्वरूपं भवेत् तस्य विषयो मनसो गिराम। लाइफ इज टू बी लिव्ड अकॉर्डिंग टू द स्टेज ऑफ आवर एग्जिस्टेंस। सो ब्रह्मचर्य स्टूडेंट लाइफ then during that time engage yourself in studies etc. then grihastha life, lead a responsible life, stop blaming others. Then also we have to remember we have to retire. Then vanaprastha life begins. Vanaprastha means what? Prasthana, to depart, to vana, the forest. So prepare yourself to go to forest. And what is that going to forest is sannyasa life. So these are the stages through which one has to live life. And if we get stuck up in one place, see, then nobody can help us. Therefore, everything is essential. But it has to be used and dropped. Don't hold on to that for the whole life. See? Like when we are small kids, we are learning counts, 1, 2, 3, 4, with the fingers. It looks so nice, a small child doing like this, isn't it? But after we are grown up, again 2 plus 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Will it look good? See, we have to grow. Therefore, first karma, then you have done the karma for achieving something, did it. And what is the conclusion? Conclusion is, our life is nothing but an unsuccessful effort to fulfill our desires. Right from childhood onwards, if we have to write our biography, what we have done? I want this, I want this, I want this. And it never ends. So, never mind, fulfill your desires, but look within. Have you discovered fulfillment in life? See? When we thus do not learn from our own experiences of life, that fulfillment of desires is not equal to fulfillment in life. And what is the fulfillment in life? Nothing to do, nowhere to go. It is different to put a garland on a photo or a idol and put a garland on a human being. See, in Mumbai, there was some function, they invited me. Minister and all, 2, 3 big people. I said, come on, I don't have time, I had to go. So you just light the lamp and bless and go. So I am a Swami for the namesake. I had to listen to everybody. Nobody listens to me. So I listened. And then they'll be putting on these garlands and all that. And
That garland was full of red ants. So I lit the lamp and wish you all the best. That's it. I lifted that garland from my neck and I put it around the neck of the minister who also had come there. He did namaskar to me and I ran away. No. Poor Vitthala, you put anything, he will stand there helplessly. Exactly the same thing happens. We lead our life to fulfill desire, but we don't learn. Similarly, we do upasana. Upasana is external discipline. The result of that upasana should be inquiry. If upasana does not culminate into inquiry, jijnasa, then this upasana is only a mechanical process. See? And then we get obsessed with that. We are unable to go beyond. See? And there I am doing, that I doesn't disappear. See, friends. And therefore you will see, those who are thus doing their sadhana under compulsion and obsession, yoga, tapasya, upasana. These three types of seekers, they become extremely obsessed, what we call duragrahi. And the duragraha is holding them on to this world. They can't go beyond. So, if we are doing karma, our mind is purified or not. If we are doing upasana, the inquiry about the truth is kindled or not. These are the two symptoms of fulfillment of karma and upasana. If this is not happening, we are mechanically going and doing it again and again and again and again. See? Therefore, this upasana, if it is mature, upasana drops and the devotion happens. Now what is devotion? Devotion is invocation of self-confidence. A devotee is not confused. A devotee is not leading a fearful existence. He doesn't have doubt about God. He doesn't complain. He doesn't want anything. See? That fearlessness. Ami kaya kuna che khatore to rama mala. That what kind of thing. See? But you will see most of the people engaged in upasana, they are doing everything very sincerely, but under fear psychosis. See, today I have not done that japa. It is the first time in my life I am forgotten. Now what will happen? Nothing will happen. You go directly to hell. Get out of that fear. See, friends, only one extreme awareness. Laziness, excessive sleep, and repeating the same mistakes again and again. Alasya nidra pramad. These three do not overpower us. See? Therefore, when this way we continue our sadhana, tataha, thereafter, sadhana nirmuktaha. Then all the sadhana instruments, they drop. See? Otherwise, small little things are enough to upset us. There was one gentleman somewhere in India and he met me once. He said, Swamiji, do you remember you came to such and such city? I said, yes, I remember. I also remember. I spoke there on 6th chapter of Bhagavad Gita. Yes, you have got a good memory. I said, yes, sometimes. Then he said, after I heard you on 6th chapter of Gita, I could not do meditation. Say, what happened? He said, you mentioned there, asana should be grass, and on the grass there should be animal skin, and on that there should be a towel. So I got the grass, I got the towel, but I am not getting the animal skin. Ab kya karu main?
Where are we lost? Now, which mala is powerful? Rudraksha mala, Spatika mala, Tulasi mala. You should get a hybrid mala. One bead Spatika, one bead Tulasi, one bead Rudraksha. When you get Spatika, you will get wealth. Then you have got Rudraksha, wealth will be lost. And then you will get Tulasi, Hare Krishna, Hare Krishna, rote raho. See, friends, tataha sadhana vidir muktaha. These things are given for us to learn. See, I am telling you not out of books. I have gone through all these tragedies. In Vrindavan many years before, I went and met one avadhut, Nagna Purush. No, he was never seeing anybody. If somebody goes, he used to abuse them. He was staying in some room and there was a small ladder kind of thing. So when I went, he asked me to stand there only. And from there he asked, are you doing japa? I said, sometime, not sometime, go, get away from here. Go and get a mala. So I went and got one Tulsi mala. And then that, you know, Gomukhi, that bag where you keep the Tulsi mala, it also helps for keeping the bidi, machis, everything. And then that mala gets entangled in that. And this finger is taken out for chuna. Practical. So I did that. And then he told me, do this mala, so much japa. I said, all right. Then because he told me, I was doing it. And then by God's grace, one thing clicked. Why this is given? See? When we do something, what is the purpose? See? Moral of the story. We have to learn the moral of the story. Scriptural studies become fructifying only if we have the art of deriving the moral of the story. But that depends on how you have trained yourself. Once I told this story in one of my talks, and the story was, in short, like this. There was a fish from the sea. He happened to go to one well. And in that well, there was a frog. The frog started talking. Where are you from? What are you? Where are you? All questions. So he said, I am from sea. How much water? Lot of water. Lot means how much? Now, how can the fish tell the frog in the well how much maximum water is in the ocean? So the frog started showing his wisdom. This much water, this much water, this much water. Ultimately they went to the sea, and then the fish was asking, now you tell me how much water it is here. The frog kept quiet. After the story was over. Now what is the moral of the story? The one who is a kupamanduk, the one who is lost in small little things, he can never know the infinite. If I am carrying the burden, I am most unfortunate. You can never know that you are a man first and then unfortunate. We are lost in small little things. So unless you drop that, you can't know the infinite. That is the moral of the story. Instead of understanding this, one elderly person asked me this question. Swamiji, one question. I was so sincerely sitting nicely. I said, okay, ask. How did the fish go to the well from the sea? So I told, by Kingfisher Airlines. Now, what is the moral of the story? See, same thing, last life, this life, next life, biggest bluff.
See, friends. But you tell this is a bluff to the yogis, karmakandis, upasanas, they will get frightened. Papi, mahapapi. What is the moral of the story? Moral of the story is, number one, we are expert in blaming others for our problems. Default settings. Therefore, the scriptures want us, be responsible for your life. Don't blame anybody. Then a seeker is born. Now you are this law of karma. What it is? Whatever good or bad you have done in the last life, therefore you are suffering or enjoying in this life. And whatever you will do in this life, you will enjoy, suffer next life. In the last life, this body was there? No. In the next life, this body will be there? No. But you are there, no? So when did you die? So what is the moral of the story? Law of karma tells you are unbroken, continuous, conscious existence. If you have understood the law of karma correctly, what should happen? The fear of death should disappear. But moral of the story we are not able to know. You know, in Mahabharata there is a story, Savitri and Satyavan, you know. Savitri was a great Pativrata. And when her husband Satyavan died, she fought with Lord Death, Yama. Can you imagine a lady fighting with the Yama? Yama was naturally defeated. Nobody can win a lady. So he said, Baba, take him. Don't fight with me. I accept my defeat. And she brought her husband back. Moral of the story. If the wife is Pativrata, she can even defeat death. But if you ask me, a crazy person like this, moral of the story, you can be saved from death, but not from the wife. Story is the same. See, friend, what meaning you draw? How simple these things are. But we get lost. Similarly, this cause and effect. I have done this thing, therefore this thing. And therefore many people say, because of our bhagya, we have gone to satsanga. No. Karma phala are only two. There is no third karma phala. Karma phala is only joy and sorrows. Sukha dukkha. Whether you have got a car or you have got a big bungalow or you don't have, it is not karma phala, it is your purushartha. But we get so lost in the dumb thing called as karma phala. And therefore we say, by amare punya bhagyodaya ho gaya maharat mahatma ji guja ki mile. No, binu hari krupa mile nahi santa. Satsanga, sadhu santo ka sanga, this is only by God's grace. See? But there, our eye is so strong. In the last life, humne punya kiye the, isiliye is janam mein humko sada bakwas hai. See, friends, as if the burden of this life is not enough, like brought forward from the last life. See, and because this is not understood, nor told, nor taught, then we are given further. There are three types of karma: Sanchita karma, Agami karma, and Prarabdha karma. There is no end to these blabs. See, friends. Therefore, all these karma, upasana, etc., they slowly get dropped. Because now you have started inquiry. Right in the beginning, Bhagavan told the technique of doing karma is samatvam yoga uchyate. Now we do karma, but are we focusing attention on the equanimity? Our attention is on the results.
Now what Bhagavad Gita we are studying? And I tell you something more further, which will give you a big shock of your life. Whatever is told in Bhagavad Gita, Arjuna has practiced nothing. And we keep on fighting. Bhagavad Gita tells whether it is a karma pradhan, or it is a jnana pradhan, or upasana pradhan, are Ram Ram, it is no pradhan at all. He was on the battlefield. Will he do their meditation? Sukhato ides, you know, sthira mahasana matmana natya chritam. No. Will he take the mala in the hand? Are Ram Ram Ram. The banduk wala samne khada. Are Ram Ram. Will he study scriptures? Ishavasyamidam sarvam yatkincha jagatyam jagat. Then what happened? Nothing happened on the battlefield. See, because the moral of the story is not understood. There was one gentleman in the US, it happened. And I was also called there for one day for lunch. And you know, anywhere in the world, there is nothing like free dinner. They will ask you a dozen questions, then they'll give you two chapati. So you have to do that. Nothing is free in this world. So, when I went there, about a dozen or two people, and then Swamiji, he is so and so, he has come from India, he teaches us Gita. Now you tell us. I said, no, I will also like to learn. No, he is here always, but we want to hear from you. You don't come every time, you come once in a while. So that gentleman told me, Swamiji, please talk on second chapter of Gita. So I had to obey. So I finished second chapter in 1 hour. Finish. After that was over, question answer. I said, I don't entertain question answer. I can ask questions. No, we want to ask. So my host told Swamiji, please, at least one question. I said, okay. He is your guest, I honor him. What is the question? Question, imagine, how many verses are attributed to Dhritarashtra, Sanjay, Arjun and Bhagavan Krishna? After studying Bhagavad Gita, after giving talks on Bhagavad Gita, the question is, how many verses are for this, that? It's a sheer academic question. And my gurus were there. I told you my gurus, NRI children. So I started, ah, oh, I don't know. Is this Bhagavad Gita? See. He said, no, you please tell. I said, okay, listen, first, one verse was spoken by Dhritarashtra, and according to you, how many verses attributed to Bhagavan Krishna? Bhagavan Krishna did not say one word. He nearly jumped out of his skin. What? I said, yes. How it is possible? I said, show me your Bhagavad Gita, any publication. He had Gita with press publication. The show where it is written, Bhagavan Krishna Uvacha. Bhagavan Uvacha. The one who spoke, Maya tatamidam sarvam jagadavyakta murtina masthani sarva bhutani nachaham teshvavastita nachamasthani bhutani pashyami yoga isharan. He was not Devaki Putra. He was not Yashoda Nandan. He was not Gopi Pranavallava. He was Paramatma. And you ask, how many verses by Bhagavan Krishna? Don't get lost in academics. We have to know the moral of the story. So when we do karma upasana, the impact should be on our mind. Now the mind is absolutely at peace, and a peaceful mind is that where thoughts, questions, doubts do not germinate, because there are no seeds.
Do we have doubt, question about our being? Hold on to that, that's it. Tataha sadhana nirmuktaha. See, one day one person asked me, very sincere seeker, Swamiji, please don't make fun of me. You please tell me. I said, I'll tell you, but you will not do it. He said, no, no, I will do it. So, what sadhana you are doing? He says, I am doing roj japa karta. Very good. Which japa you are doing? I am doing Sri Ram, Jai Ram, Jai Jai Ram. You want to know the sadhana? Will you do it? Yes. From today onwards, for 3 days, don't do japa. Not even once chant the mantra for 3 days. And then come and talk to me. Swamiji, I said, I told you, you will not do it. But what will I get by doing this thing? I said, I am not going to answer your question. When you don't listen to me, why should I answer your question? See, friends, like one gets addicted to anything, this becomes addiction. We have to discover, when mantra is chanted, I am aware of it. When mantra is not chanted, I am aware of it. So the presence and absence of the mantra is illuminated by the same principle. Tataha sadhan vinirmuktaha. Give it a try. Similarly, the yogi fellows, chitta vritti nirodha. It can never happen. Don't waste your time in that. Contrary to that, discover from within. Can you think without using words? You cannot think without using words. Then give it a try. Stop talking to yourself. Not right in the beginning, 1 hour. No, no, no. Start with small dose, 5 seconds. Don't talk to yourself. After you develop the stamina, make 10 seconds, 20 seconds. Like a child learns how to walk. A child never asks his mother, Mummy, Mummy, when you were like me, how did you walk? No, he discovers his own techniques. First he starts walking in the air. And then he comes to, Are yaar, kahin jai nahi rahe, yahi ki yahi pade. Then he turns. And then he comes on the stomach. And then he starts swimming on the floor. Then becomes a reptile. Then slowly comes on the knees. With the same perseverance, commitment, sincerity, slow but steady, you will be able to discover what is the meaning of chitta vritti nirodha. Then you will come to know chitta vritti nirodha doesn't mean you should not have thoughts in your mind. Chitta vritti nirodha means you are not afraid of thoughts. Why we are feeling lonely, frustrated? Because we are afraid of ourselves. See, drishti nirodha doesn't mean close your eyes. No, look at the whole world, but nothing disturbs you. See, let the thoughts come and go, who cares? Like we listen to satsang, listen to the world. Satsang we heard, nothing disturbs us, isn't it? We don't get influenced by what we hear. Aham brahmasmi, Swamiji, aap honge, hum nahi. तो जैसे सत्संग का हम पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, उसी प्रकार से दुनिया की बातों का प्रभाव नहीं पड़ना, उसको कहते चित्तवृत्ति निरोधा। देखो, पूरा जीवन दमा दमा एंड सच पीपल लिटिल बिट हैपेंस हियर दे ब्लास्ट आउट सी देयरफॉर ततः साधन निर्मुक्तः. Let us not be addicted to this.
शुद्धो भवति योगिराट तत्स्वरूपम भवेत तस्य अविषयो मनसो ग्राम, तब जा करके वो अपने स्वरूप में निष्ठावान हो जाता है। ध्यान से सुनना, तब ये बात समझ में आएगी। सर्वस्य चाहम हृदि सन्निविष्टः मत्तः स्मृति ज्ञानम अपोहनंच, फोर चार बातें, वेदैश्च सर्वै अहम एव विद्यः, मैं सबके हृदय में हूं। नाउ डोंट इमेजिन भगवान कृष्ण सिटिंग देयर मिजरेबली इन द ब्लड, नो, ही इज द एसेंस ऑफ एवरीथिंग एंड बीइंग, लाइक गोल्ड इज द एसेंस ऑफ ऑल ऑर्नामेंट्स, उसी प्रकार से। और फिर वहां बैठ के क्या करते हैं आप, मेरे ही कारण जागृत अवस्था ज्ञानम, स्मृति स्वप्नावस्था, अपोहनम सुषुप्ति अवस्था, चकारा समाधि, मेरे ही कारण ये चार की संभावना है। ये चार आते हैं जाते हैं, जागृत आके चली जाती है मुझको कोई फर्क नहीं, स्वप्न आके चला जाता है मुझे कोई नुकसान नहीं, सुषुप्ति आके चली जाती है मुझे कोई परेशानी नहीं, समाधि लग के टूट जाती है, हु केयर्स, होल्ड ऑन टू दिस। सर्वै ही वेदै ही अहम एव वेद्या, भगवान को दूर मत ढकेलना ऊपर। तीन बातें हैं, एक परिच्छिन्नता की भ्रांति, अपने आप को छोटा मान लेना, पापो हम पापकर्मा हो, ये तो मैं स्त्री पुरुष पति पत्नी भाई बहन, परिच्छिन्नता। जगत प्रत्यक्षता, जो जो हमको इंद्रिय मन बुद्धि के माध्यम से उपलब्ध होता है वह माया है, वो सत्य नहीं है। देखो ये कैमरा जो है यहां, यदि इस कैमरे को नीचे से लगा करके फोटो ले तो छोटा भी आदमी लंबा दिखता है, यदि ऊपर से ले तो लंबा आदमी नाटा दिखेगा। इट शुड बी एट आई लेवल, इज इट नॉट? सो योर एंगल डिटरमिन्स व्हाट यू आर सीइंग। हम जगत की तरफ कैसे देख रहे हैं, दृष्टि के परिवर्तन को अध्यात्म कहते हैं। कितनी दृष्टियां है, जैसे दृष्टि परिवर्तन होगा अपने आप सब छूट जाता है। देखो पहली दृष्टि उदाहरण से लेंगे, पहली दृष्टि है एक लहर दूसरी लहर की तरफ देख रही है, तो उस दृष्टि का अनुभव क्या होगा, कंपटीशन, जेलसी, तू तू मैं। दूसरी दृष्टि, ये जो लहर है ये समुद्र की तरफ देख रही है, तो क्या होगा, कंपटीशन, जेलसी, नहीं, समर्पण। तीसरी दृष्टि, समुद्र लहरों की तरफ देख रहा है, समूहम सर्वभूतेषु नमे द्वेषोस्य न प्रिया। सुनामी मुझे नहीं अच्छी लगती, समुद्र कभी नहीं कहेगा। और पानी की दृष्टि से देखो तो ना समुद्र है ना लहर है। ये दृष्टि परिवर्तन, इसको कहते हैं आध्यात्मिक जीवन। हम अपने दृष्टि को परिवर्तन नहीं करना चाहते, देखो, और फिर दूसरे का उद्धार करने के लिए निकले। देखो महाराज, इसीलिए जब तक के मैं तू तू है तब तक हम लहरों के स्थान पर है, और इसीलिए लहरी है, मूडी, लहरी माने मूडी। दूसरा स्थान है, अब हमने लहर ने समुद्र के प्रति समर्पण कर दिया, अब ये कर्तव्य करने वाला मैं बड़ा ड्यूटी करता हूँ, मैं बड़ा ड्यूटी करता हूँ, बहुत हो गए ड्यूटी ड्यूटी। ड्यूटी कुछ नहीं होती, अपने अहंकार की पूजा होती है। फिर इस ड्यूटी का त्याग करके डिवोशन शुरू करें। ड्यूटी में मैं महत्व का होता है, डिवोटी डज नॉट वोट, डी वोटी, ही डजंट वोट, देन ही सब सरेंडर्स। और ध्यान से सुनना, समुद्र तो लहर हो सकता है,
लहर समुद्र नहीं बन सकती। ये जो सूक्ष्म बातें हैं ना, ये बातें अपने बुद्धि से शास्त्रों का अध्ययन करने से नहीं मिलती। देखो जैसे श्रीमद् भागवत महापुराण, आप देखेंगे सभी लोग यही कहेंगे कि भागवत महापुराण है, भगवान की कथा नहीं है, वो भगवत महापुराण नहीं है, भागवत माने भगवान के भक्त, वहां भगवान के भक्तों की कथा है। देखो वो भगवत पुराण थोड़ी है, जैसे भगवत गीता भागवत गीता नहीं है, भगवता गीता जो भगवान ने गाई है वो भगवत गीता, वैसे भागवत महापुराण थोड़ी है, भागवत माने भगवान के भक्तों की कथा है। उसमें तो उसमें दिखाते हैं भगवान से भगवान के भक्त श्रेष्ठ होते हैं, ये उसका तात्पर्य है। भगवान श्रेष्ठ नहीं हो सकते, वो कहीं जा भी नहीं सकते। देखो चंद्र में जे अलांछन मार्तंड जे तापहीन, चल कल्पतरु चे आर्णव, बट हिंदी मराठी में क्या कहते हैं लोग मुझे याद नहीं पूरा, चला कल्पतरु चे आर्णव, हाँ वो चला नहीं है, वो गलत है। चल माने मूविंग, दे आर द मोबाइल कल्पतरुज, लेकिन चला कल्प चल निकले, अरे यार ये नहीं है उसका अर्थ, चला चल चल कल्पतरु चे आरव, लेकिन उनके गाने में तबला पेटी में नहीं बैठता लो तो ठोक दिया। देखो इसीलिए जैसे जैसे ये सूक्ष्मता बढ़ती है ना, तब पता चलेगा भगवान के भक्त माने लहर समुद्र के प्रति समर्पित होगी। समर्पण होना माने क्या, आत्मविश्वास जागृत हो गया। परमात्म विश्वास और आत्मविश्वास एक ही है, क्योंकि आत्मा परमात्मा अलग नहीं है। भगवान पर विश्वास हो और अपने पे विश्वास नहीं हो, यह कौन सा आत्म कौन सी साधना है। हमेशा डाउट डाउट डाउट, होगा कि नहीं होगा कि नहीं, क्यों नहीं होगा। दूसरी दृष्टि, तीसरी दृष्टि, समुद्र लहरों की तरफ देख रहा है। यदि हम अध्यात्म के मार्ग पर चल रहे हैं तो हमारा किसी से विरोध नहीं, समुद्र किसी का विरोधी नहीं है, जो जैसा है उसको स्वीकार किया। समूहम सर्वभूतेषु नमे द्वेषो से न प्रिया, तीसरी दृष्टि। और परमात्मा के दृष्टि से देखो, ना जीव है ना जगत है ना ईश्वर है। ध्यान से सुनना, जैसे एक ही आदमी पिता की उपाधि से पुत्र कहा जाता है, पत्नी की उपाधि से पति कहा जाता है, पुत्र की उपाधि से पिता कहा जाता है, उसी प्रकार से एक ही ब्रह्म नाम रूप की उपाधि से जगत कहा जाता है, पंचकोशों की उपाधि से जीव कहा जाता है और माया की उपाधि से ईश्वर कहा जाता है। तो ये जैसे एक आदमी तीन नहीं बटा, एक ही रहता है वो, लेकिन हमारी दृष्टि आदमी पर नहीं है, ये औपाधिक अभिव्यक्ति पर है। इसी प्रकार से ये जगत जो है, हम जो है और ईश्वर जो है, ये तीन उपाधि के कारण एक को हमने तीन में बांटा है, इस उपाधि में ऐसे फंसे हैं, निकलने को तैयार ही नहीं। तो किसकी उपाधि निकाले, ध्यान से सुनो, जगत की उपाधि हम निकाल नहीं सकते, क्या हमारी औकात है। ईश्वर की उपाधि माया आप निकाल नहीं सकते, फिर अपनी उपाधि को हटाना है। अपनी उपाधि को हटाना माने वेदांत का एप्लीकेशन अपने जीवन में लाना है। देखो पंचकोश विवेक से ही होता है, अन्नमय प्राणमय मनोमय विज्ञानमय आनंदमय, ये पांच कोश मय नहीं हो सकता। न त्वं देहो न इंद्रियाणि न प्राणो न मनो नधि विकारित्वाद् विनाशित्वाद् दृश्यत्वाच्च घटो यथा, भगवान शंकराचार्य कहते हैं ये सभी के सभी हम नहीं हो सकते, क्योंकि जैसे घट
दृश्यत्वात एक विषय है ज्ञान का, विकारित्वात उस घट में विकार होते हैं, विनश्यत्वात उसका नाश होता है, ये तीन गुणों के कारण ये घट मैं नहीं हूं। इसी प्रकार से सबके सब तीन गुण हम में लागू होते हैं ना। तो या तो हम अपने को घट स्वीकार करें या तो ये पंचकोशों का त्याग करें। देखो इसीलिए हिंदी भाषा में पुरुष के शरीर को घट कहते हैं और स्त्री के शरीर को मटका कहते हैं। हमको ये प्रश्न पूछते इसीलिए मैं आपको बताता हूँ। एक ने मुझे पूछा था यूपी में, स्वामी जी कभी कभी तो ये घट कहते कभी मटका कहते इसका क्या अर्थ है? हमने कहा देखो ये जेंडर डिफरेंस है। कैसे? पुरुष के देह को घट कहते हैं और स्त्री के देह को मटका कहते हैं। क्यों? पुरुष घटिया होते हैं और स्त्री मटकती है। कोई अर्थ है इसका? फालतू के प्रश्न, उत्तर भी वैसे ही मिलेंगे। दृश्यत्वाच घटो यथा, इस प्रकार से हमने दो चीजें करनी है। अपने पंचकोशों से अलग होने का अनुभव क्या होगा ये प्रैक्टिस को कहते हैं वेदांत साधना। लेकिन हम अपना वेदांत दूसरों पर अप्लाई करते हैं। एक उदाहरण दे आपको। एक हमारे मित्र थे, डॉक्टर मित्र नहीं थे, बाद में बने हो, किसी के साथ हम उनके यहाँ ले गए। बूढ़े थे और हार्ट स्पेशलिस्ट थे, इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल साइंस के या कुछ तो भी बड़े वो प्रेसिडेंट थे डॉक्टर शाह। और उनको हार्ट अटैक आ गया, ऑपरेशन हो गया, सब कुछ हो गया। हमारे मित्र ले गए हमको। उन्होंने पहले कहा देखो ये स्वामी व्यू को मैं विश्वास नहीं रखता, मैं नमस्कार नहीं करूँगा, नहीं तो मत लाना यहाँ। बोले नहीं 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 ये जरा एबनॉर्मल स्वामी, इनको कोई फर्क नहीं पड़ता। तो मैं वहाँ गया, जाने के बाद हाँ हाँ हूँ करने के लिए मैंने कहा डॉक्टर साहब कॉन्ग्रेचुलेशंस। तो उसको आश्चर्य लगा, या कॉन्ग्रेचुलेशन तो किस चीज़ का? आपको हार्ट अटैक आया। बोले ये क्या कॉन्ग्रेचुलेशन? आपको हार्ट है इसीलिए हार्ट अटैक आया, जिसको दिल है ही नहीं उसको कैसे हार्ट अटैक आएगा? थोड़ी बात होगी, हम चले गए, वो चले गए, फिर वो हमको मिलने आए। उन दिनों में मुझे माइग्रेन होता था बहुत ज़बरदस्त, 25-30 साल हमने उसकी तपस्या करी है। तो हम तड़प रहे थे बिस्तर पर, 2-3 घंटे 4 घंटे का चलता उसका एक एक सेशन। उतने में वो आए, हमने कहा माफ़ करना प्लीज़ गो अवे, आई विल टॉक टू यू लेटर, नो आई एम हैविंग माइग्रेन। ही सेड स्वामी जी कॉन्ग्रेचुलेशंस। हमने कहा तुमको मजाक सोच रही, मैं मर रहा हूँ? बोले कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपको सर है, हेड है, इसीलिए हेडेक है। तो हमने कहा तुमको मजाक सोच रही? बोले आपको सोच रही है क्या, उस समय आपने क्या कहा था? हमने कहा आपको मालूम है हार्ट आपका था, हेड मेरा है। संतो हम वेदांत दूसरों पर लगाते हैं, अपने पर लगाओ ना वेदांत। फिर दूसरे के साथ कैसा व्यवहार करना है? सातवें अध्याय में भगवान कहते हैं दैवी हेषा गुणमयी मम माया दुरत्यया माम एव ये प्रपद्यन्ते मायाम एताम तरंतिते। जगत के साथ व्यवहार केवल प्रेम से भक्ति से करना है, अपने साथ व्यवहार वेदांत का करो, तब जाकर के ये जो चार दृष्टियां हमने आपको बताई, ये चार दृष्टियों से हमारा हमारी जो यात्रा होगी उसको आध्यात्मिक साधना कहते हैं। जब तक के दृष्टि में परिवर्तन नहीं आएगा तब तक के हम भटकते ही रहेंगे पता नहीं कहाँ। तो तथा तत्स्वरूपम भवे तस्य अविषयो मनसो गिराम। यह जो अनुभूति है ये वाणी मन का विषय नहीं है, शहाणा से जाने शहाण्याची लक्षण है। देखो रामदास स्वामी महाराज कहते हैं ना, अच्छा महाराज समाधो क्रियमाणे तु विज्ञानी आयांति वही बलाद अनुसंधान राहित्यम आलस्यम भोगलालसम लय तमश्च विक्षेप तेजस्वेदश्च शून्यता एवं ही विघ्न बाहुल्यम त्याज्यम ब्रह्म विशारदई। जब आप ध्यान का समाधि का अभ्यास शुरू करो तो बड़े बड़े विघ्न आते हैं। कोई भी अच्छा कार्य करो तो विघ्न आएंगे। तो कौन से विघ्न है? वो कहते हैं अनुसंधान राहित्य,
हमको स्पिरिचुअलिटी का झटका आता है और फिर दो दिन के बाद बैक टू स्क्वेयर वन. जैसे होता है ना, सांप सीढ़ी खेलते हैं ना, खेलना शुरू कर दिया, देखो मुझे सीढ़ी मिल गई, एकदम चले गए 60 पर, फिर खेला दूसरी मिल गई, एकदम चले गए 98 पर. आप केवल दो चाहिए और एक मिलता है बैक टू टू. ओ गॉड, हमारी स्थिति वैसी ही है. हमारे यूपी में स्थिति नहीं कहते, स्थिति, स्त्री नहीं स्त्री. देखो इसीलिए ये अनुसंधान राहित्य, वन हैज टू बी कमिटेड 24/7. स्पिरिचुअल लाइफ इज नॉट ए पार्ट टाइम प्रोफेशन, इट इज ए फुल टाइम प्री ऑक्यूपेशन. आप 24 घंटे आसन नहीं कर सकते, आप 24 घंटे जप नहीं कर सकते, देखो आप 24 घंटे प्राणायाम नहीं कर सकते, आप 24 घंटे दान धर्म नहीं कर सकते, लेकिन आध्यात्मिक साधना 24 घंटे करनी है. और कौन सी है वो? रिमेन एक्सट्रीमली अवेयर ऑफ एवरीथिंग दैट वी आर लिविंग थ्रू. देखो लिविंग इन अवेयर, नॉट इन कॉन्सेंट्रेशन. ये कॉन्सेंट्रेशन के चक्कर में मत पड़ना, ये योगियों का रोग है. बड़े कॉन्सेंट्रेट क्या करोगे कॉन्सेंट्रेट करके? तो जैसे जैसे ये समझ आएगा अनुसंधान राहित्य नहीं हो, उसका उदाहरण तुलसीदास जी देते हैं रामचरितमानस में. कामी ही नारी प्यारी जिमी, लोभी ही प्रिय जिमी दाम, तिमि रघुनाथ निरंतर प्रिय लागहु मोहि राम. जैसे लोभी पुरुष को पैसे के सिवा दूसरा कोई दिखता ही नहीं. एक बार हम गए थे किसी के साथ, तो वो लड़का मेरे साथ बैठा मोटरसाइकिल पर पीछे से, उसको पोलियो हुआ था. तो मुझे झांसी की रानी से पकड़ के बैठा, हमने आया पक्का पकड़ हम धूम चले जाएंगे. हम चले गए, उसके पिताजी माँ और उसकी सिस्टर दूसरे स्कूटर पर आए पीछे में. हम जब पहुँच गए, एक हिल स्टेशन पर थे, पहुँचने के बाद हमने कहा पुत्र क्या खाने, पंजाबी था, क्या खाना है बताओ. साहब जी डोसा खाएंगे, हमारे यहाँ डोसा बनता ही नहीं, कभी पराठे ही बनते. हमने कहा ठीक है, हमने दो डोसा ऑर्डर किए. तो उसके बाद स्वामी जी पापा आके डांटेंगे, अभी वो कहेंगे कि देखो इतना महंगा डोसा 25 रुपये का, 25 रुपये में पूरे गांव को खाना खिला सकते हैं, ये लोग लूटते हैं यहाँ, ये 10 रुपये का 5 रुपये का डोसा 25 रुपये दे रहे हैं, शुरू हो जाएगा. हमने कहा देखो आगे आप खा लेते, झूठा वापस नहीं करते. हम दोनों ने खाना शुरू कर दिया तुरंत. उतने में उसके पिताजी आए, एग्जैक्टली वही रिकॉर्ड, इतना महंगा. अरे यार तुम पैसे किस लिए कमाते हो? बचा के रखने के लिए, एक खर्च करने के लिए? देखो लोभी आदमी केवल पैसे की ही बात कर सकता है, ही कैनॉट थिंक अबाउट एनीथिंग एल्स. इसी प्रकार से भगवान का भक्त हर अनुभूति में परमात्मा का ही स्मरण करता है. देखो इस दृष्टि से जब हम जिएंगे तो क्या होगा, कंप्लेन करना बंद हो जाएगा. भगवान का भक्त हर एक अनुभूति में भगवान का अनुग्रह देखता है. जब सब कुछ ठीक हो गया है तो भगवान की बड़ी कृपा, ठीक हो गई. कुछ गड़बड़ हो गया तो देखो पता नहीं ऐसा क्यों हो गया. हमारे जीवन में ईश्वर के अनुग्रह के सिवा कुछ भी नहीं आता, ये भक्त की दृष्टि है. और इसी को दृष्टि को कहते हैं अनुसंधान सातत्य. अब अनुसंधान टूटता नहीं, नहीं तो भगवान के सामने है तो भक्त है, बाहर हो गए तो विभक्त हो गए क्या? नहीं. अनुसंधान राहित्य, फिर आलस्यम अपना सबसे बड़ा दोस्त. आज करे सो कल कर, कल करे सो परसों, परसों भी क्या करना जब जीना है बरसों. लेजी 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 अप टू द बोन मैरो. देखो ये आलस्य, देखो संस्कृत में एक सूत्र है व्याकरण में, उसका अर्थ ये है,
र और ल इनमें अभेद है, रलयो हो अभेद हा। आ ल स तो ल के जगह र लगा दो, अ र स। जिस व्यक्ति को जीवन में रस ही नहीं है, अब जी के क्या करेंगे, अरे मरो ना, फिर मरते भी नहीं। एक बूढ़ा हो दादाजी ब्रांड और एक छोटा सा बालक, दोनों जा रहे थे घूमने, बढ़िया लेक था वहाँ बैठे, और वो बालक इतना खुश था, यहाँ आके बैठे पत्थर फेंकेगा, कुछ फेंकेगा, मछली आएगी, अपने पैर मछली को लगाने का ट्राई, ही वॉज एंजॉइंग। और ये बूढ़ा हो 98 नॉट आउट, बेटा सम डे वी ऑल हैव टू डाई। ही सेड बट दादाजी रेस्ट ऑफ द डेज वी कैन लिव, इज इट नॉट ब्यूटिफुल इट इज। एक दिन मरो ना, नो प्रॉब्लम, डाई, बट रेस्ट ऑफ द डे एंजॉय। स्पिरिचुअलिटी इज नॉट सफरिंग। लेट एवरी डे एवरी मोमेंट बी ए सेलिब्रेशन, नॉट कैलिब्रेशन, कितना पैसा खर्चा किया। देखो महाराज, जीवन में रस लो, फिर आलस्य निकल जाता है। देखो हमको ये क्लासिकल में बड़ा आनंद आता है। एक बार हम बहुत थके हुए थे, लंबी फ्लाइट यूएसए से लंदन, लंदन से मुंबई, और वहाँ भी काफ़ी भीड़ भड़का रहा। तो जहाँ पहुँचे, और कोई हम 4 बजे के पहुँचे शाम के, हमने कहा भाई हम जा करके कुछ खाएंगे और सोएंगे। तो जो हमको लेने आए थे बोले स्वामी जी आपका क्या प्रोग्राम, मैंने प्रोग्राम कहेगा अभी कुछ प्रोग्राम में खा के सो जाऊंगा। ओहो ना क्या हो गया, बोले नहीं मैंने आपके आपको इंटरेस्ट है इसीलिए मैंने टिकट निकाल के रखे हैं। किस चीज़ के टिकट है यार, बोले पंडित भीमसेन जोशी की प्राइवेट बैठक है। सब आलस बिलस सब चला गया, थकावट चली गई, और वहाँ जा करके फिर 4-6 घंटे में मजा ही मजा। क्यों? कि उसमें रस है। जिसके जीवन में रस नहीं होता वो आलसी होता है, पड़े रहेंगे बिस्तर पर 9-10 बजे तक। एक आपको बताते महत्व की बात, जो व्यक्ति सूर्योदय के पश्चात जगता है, those who wake up after sunrise, they are born as bed bugs in the next life. ये खटमल महापुराण में आता है। अब जो जो लोग सूर्योदय के बाद उठेंगे, कहीं खटमल देखा तो नमस्ते करना, पापा नमस्ते, अगले जन्म में वही तुम्हारे माँ बाप होने वाले हैं। लेजी, देखो ये कितनी सिंपल साधना है। यदि आपने सुबह जल्दी 4 बजे उठने का नियम ले लिया, तो अपने आप आपको पहली रात जल्दी सोना पड़ेगा, और यदि पहली रात जल्दी सोना है तो अनावश्यक एक्सपोजर टू अनवांटेड टीवी, सर्फ, एवरीथिंग इज स्टॉप्ड। कितना ख्याल रखते हैं हम अपने खाने पीने का, अरे दिमाग को क्या खिला रहे हो। रात को सोते समय चलते गाड़ी में लटकती लाश वो देख रहे, तो रात को भी सपने में क्या आएगा, भगवान आएंगे क्या आपको लटकाएंगे, अरे ये लाश मेरी। अपने मन को ऐसी खुराक दो कि जिसके द्वारा आप प्रसन्न रहो। देखो जिस प्रकार से परमात्मा भागवत महापुराण में आता है, भगवान कान के छेद से हृदय में प्रवेश करते हैं, कर्ण रंध्रे न प्रवेशति। इसी प्रकार से ये दुनिया भी हमारे अंदर में कानों के माध्यम से ही प्रवेश करती है। देखो इसीलिए यदि ये आलस्य को निकाल दो तो बहुत बड़ी अपने पर कृपा होगी। तो अनुसंधान राहित्य आलस्यम भोग लालसम, देखो भोग लालसम माने हमेशा केवल भोग में ही लिप्त रहना, खाना खाना खाना, अरे खाओ लेकिन कुछ और भी है दुनिया में। देखो हम कई जगह जाते हैं ना, लोगों को ऐसा लगता है कि मैंने पिछले 36 साल से खाना नहीं खाया, और इतना सारा सामने रख देते हैं।
पहले मैं नया नया जब था ना इस प्रोफेशन में तो मुझे मालूम नहीं थे क्या प्रोफेशनल हजार्ड्स होते हैं. नाउ आई एम परफेक्ट इन दैट. तो इतना सारा रख देंगे तो मैं पहले सोचता था देखो अन्न परब्रह्म है, उसका त्याग नहीं करना चाहिए, उसको वेस्ट नहीं करना चाहिए, इसीलिए खाते जाओ खाते जाओ. मध्य प्रदेश आउट ऑफ फिगर. उस दिन के बाद मैंने सीधा सीधा जो आपको देना है दो, मुझे जितना लेना है उतना मैं खाऊंगा. भोग लालसम. खाने के बारे में योग शास्त्र में बताते हैं जितना आप खा सकते हो उससे आधा खाओ, और उसमें से जो आधा बचा है पेट में जगह उसमें आधी माने 1/4 पानी भरो, और जो 1/4 वो खाली रखो वेंटिलेशन के लिए. हम लोग इतना भर देते हैं जैसे आप अपनी जो होती है ना मिक्सी जिसमें कुछ करते हैं उसमें सब्जी वब्जी का इधर खूब भर के दबा के रखो और घुमाओ तो घूमती नहीं वो. एग्जैक्टली वही हो जाता है अंदर में. इतना दबा दबा के भर देते हैं. अरे थोड़ी तो क्या करो. मैं उस शब्द का प्रयोग नहीं करना. देखो अनुसंधान आई थे भोग लालसम. फिर लयहा. लय माने 2 मिनट में बैठे बैठे स्विच ऑफ. देखो कारण इसका एक ही है, हमने अपने मन को एक ही ट्रेनिंग दिया है. थोड़ा शांत हो गया सो गए. कितने लोगों को होता है ये, सत्संग में आते हैं 1 मिनट में सो जाते हैं. एक बार हमारे बम्बई की बात है, सामने बेंच तो 2 कुर्सियों पर 2 सज्जन बैठे थे और एक था कुंभकर्ण की औलाद, दूसरा था डनलॉप. ये जैसे लेक्चर शुरू हो गया 2 मिनट भी नहीं हो गए वो अपने लुढ़क गया. डनलॉप तो था इस बगल में तो डनलॉप तो गुस्सा है निकल रहा था ऐसा. डनलॉप खानदानी था, ये कुंभकर्ण खानदानी था. हाथ डाला डनलॉप पे खींचा. और मैं देख रहा हूं मुझे जो यहां से दिखता है आपको वहां से नहीं दिखता. मेरी दिव्य दृष्टि है. और फिर लेक्चर खत्म हो गया, होने के पश्चात वो जो सो रहा था पहले उठ के आया वो, स्वामी जी यू आर ऑसम. तो हमने कहा देखो बहुत कम लोगों को समझ में आता है, चला गया. अब ये डनलॉप मुझे, स्वामी जी आप देख रहे थे उसको सो रहा, क्यों नहीं जगाया उसको, उसने मेरा पूरा सत्संग खराब कर दिया. हमने कहा शांत हो जाओ, तुम यहां किस लिए आए थे? दुखी होने के लिए? दुखी हो गया मैं, सुनो दुखी होने के लिए कि सुख के लिए? बोले आया तो सुख के था, लेकिन देखो सुनो उसको सुख मिल गया था. He was happy. Therefore, those who sleep in satsanga, they are real satsangi. बाकी के परेशान होते हैं, घटाकाश मठाकाश फटाकाश यार छोड़ो ना यार, मौज में रहो. देखो एकदम सहजता जीवन में आ जाती है. तो लय. फिर तमहा. तम का मतलब है कि कुछ समझ में नहीं आना. देखो मुझे एक ने पूछा था, स्वामी जी आपको कभी दुख होता है? जरूर होता है. कब? जब कोई मुझे कहता है स्वामी जी वो जोक फिर से बताओ. अरे वो ये रामनाम है फिर से करने के लिए. जोक फिर से बताओ. जिस व्यक्ति को एक बार सुनने में जोक समझ में नहीं आता है वो गधा है. पता नहीं गधे को गुस्सा आएगा. सो तमहा. विक्षेप. विक्षेप माने छोटी छोटी चीजों से विक्षेप होते हैं. कहीं खटकुट हो गया गुस्सा आ गया. देखो ये बहुत बड़ी साधना है. जीवन में दुख का आना आवश्यक है, नहीं तो आपको कैसे पता चलेगा कि आप ठीक रास्ते पर चल रहे हैं कि नहीं. जब हम जाते हैं अपना ड्राइविंग लाइसेंस लेने के लिए तो वो 10 प्रश्न पूछेंगे क्योंकि वो चाहते हैं कि हम परफेक्ट होके निकले. इसी प्रकार से ध्यान से सुनना, जब हम कपड़े धोते हैं मशीन में डाल करके तो कपड़े डाल दिए, गर्म पानी, स्ट्रांग डिटर्जेंट, हाई रिवॉल्यूशन ऑन कर दिया, ऊपर से देखते हैं कहते हैं क्या अब सफ़र करूं, बदमाश खराब हो गए थे ना. नहीं,
उनको हम इसलिए ये ट्रीटमेंट देते हैं ताकि वो साफ होकर के फिर उसको हम प्रयोग में ला सके। इसी प्रकार से हमारे जीवन की हर एक कठिन घटना हमको शुद्ध पवित्र करके भगवान के चरणों में समर्पित करने की एक प्रक्रिया है। ये भगवान का अनुग्रह है। देखो, एक हमको किसी सूफी संत ने सुनाया था, बहुत पुरानी बात है, ये वही दर्द दिल है, हमको जब कोई दुख देता है ना, ये वही दर्द दिल है जो उनको पाता है, उनको मैंने भगवान को, ये वही दर्द दिल है जो उनको पाता है, भगवान भला करे उनका जो दिल दुखाता है। देखो, सब कुछ ठीक ठाक हो तो कौन ध्यान देगा? ध्यान से सुनो, यदि आपके, जैसे मेरा आजकल चल रहा है, परसों जाके मुझे वही जाना है, ये लोअर टीथ जो है वो बहुत पेन कर रहे हैं और थोड़ा भी ठंडा गर्म पानी पियो तो एकदम तकलीफ होती है, तो ये तकलीफ मुझे परेशान करने के लिए दी जा रही है क्या? ये बताने के लिए यहां कुछ गड़बड़ी है, ध्यान करो। हमको कष्ट देने के लिए नहीं होते कष्ट, हमको इन्फॉर्म करने के लिए, देर इज समथिंग रॉन्ग समवेयर। देखो, इसी प्रकार से अपने जीवन की हर एक घटना केवल एक ही प्रयोजन है, हमको अपने स्वरूप के मार्ग पर वापस लौटा के लाना है, नहीं तो हम भटक जाएंगे इसी दुनिया में। इसीलिए विक्षेप को हम साधना में ले सकते हैं, गुस्सा करने के स्थान पर, फिर तेजहा, कभी कभी बहुत गर्मी बढ़ जाती है, ये गर्मी बढ़ने का कारण क्या है? ये योग का उल्टा सीधा करना। देखो, एक हमारे मित्र पता नहीं आजकल कहाँ है, हम दोनों साथ में पढ़े सभी शास्त्र, और वो योगी था और मैंने कभी कोई योग नहीं किया, रोज में यार थोड़ा तो कर सके, कम से कम सूर्य नमस्कार कर, ऐसे नहीं मैं चंद्र नमस्कार करूँ, सूर्य नमस्कार नहीं करूँ, फिर आसन कर आसन, प्राणायाम बिल्कुल नहीं करूँगा, नाक दुखती है प्राणायाम करने से, और वो हमेशा करता था। धीरे धीरे वो भी बड़ा हो गया, मैं भी बड़ा हो गया, हम अपने मार्ग पर, वो उसके मार्ग पर, एक बार मुझे मिला, इतना सड़ा सड़ा फटीचर फटा हुआ, यार क्या हो गया योगी? बोले क्या नहीं हुआ पूछो, कोई भी रोग का नाम लो मैं दिखा सकता हूँ, मेरे में है वो, बायोलॉजिकल इंसाइक्लोपीडिया ऑफ ऑल डिजीजेस। बोले मैंने इतना योग किया ऐसा क्यों हुआ? हमने कहा मालूम है तुम लोगों की स्थिति कैसी है, एक उदाहरण से आपको बताते हैं। एक बार हम किसी के घर खाने के लिए गए, और वहाँ जाने के बाद वो पति तपावन सीताराम वो अपना आईफोन ले करके बात कर रहे थे अपने आप से पत्नी के सामने। देखो ना, ये लोग पैसा लेते हैं, 3 महीने नहीं हुए फोन हैंग हो गया, पता नहीं क्या पैसे लेके बर्बाद कर रहे हैं। ऐसा हुआ तो पत्नी कभी दुखी थोड़ी होगी, हाँ आपको कुछ आता ही नहीं, हमेशा सबके कंप्लेन करते रहते हो, जाओ स्वामी जी को पूछो क्या हो गया। अरे अब किसी को खाना खिलाना है, इसका मतलब ये थोड़ी है आईफोन मेरे पास ले आए। बोले स्वामी जी आपके रेफर हुआ है। तो हमने कहा अच्छा, फिर हमने अपना कुछ तो भी कल्पना करनी है, हमने कहा देखो सेटिंग में चले जाओ, गए, हमने कहा स्क्रॉल करो, क्या उसमें आता है रीसेट फैक्ट्री सेटिंग्स आया, बोले हाँ उसको क्लिक करो, क्लिक किया, अब उसमें तुमको दो ऑप्शन है, ऑल डाटा विल बी रिलीज इरेज येस एंड नो, उसको को यस, उसने यस किया, सब डाटा क्लियर हो गया ना, अब रिस्टार्ट को रिस्टार्ट किया, इट स्टार्टेड फंक्शनिंग परफेक्टली वेल। स्वामी जी व्हाट हैपन्ड? आई सेड बिकॉज फ्री डाउनलोड, यू डोंट नो हाउ मच यूअर डिवाइस इज एबल टू हैंडल, बट वी कीप ऑन बिकॉज इट इज फ्री डाउनलोड। हमारे इसमें जितने सॉफ्टवेयर होते हैं ना, उसमें से 1% भी हम इस्तेमाल नहीं करते। इसी प्रकार से ये दुनिया को इतना फ्री डाउनलोड करके रख दिया है कि हम हैंगअप हो जाते हैं, जाऊं तो जाऊं कहां।
तो करें क्या? डिलीट, एम्प्टी योरसेल्फ, पूरी दुनिया की पुरानी बातें जब हम छोटे थे, हु केयर्स। देखो संतो, इसमें इतनी सूक्ष्मता है। एक हमारे बड़े वयस्क अच्छे संत है, गीता प्रेस के साथ जुड़े हैं, उन्होंने मुझे एक बार सत्संग के बाद कहा कि स्वामी जी, आप ये पुरानी बातों को न कहने की बात बहुत जोर जोर दे के कह रहे हो, क्यों कैसे कहते हो? यदि हम अपनी बातें बच्चों को नहीं बताएं, उनको कैसे पता चलेगा? हमने कहा पहले पूछो सही, वो जानना चाहते हैं क्या? कौन जानना चाहता है हमारे बुढ़ाओं की बातें? दे आर कंसर्न अबाउट देयर फ्यूचर, और हमारा क्या फ्यूचर है? कोई फ्यूचर नहीं। फिर हमने देखो इसका तत्व क्या है। जब आप बचपन की बात करते हो, बचपन किसका था? आपका था कि शरीर का था? जब जवानी की बात करते हो तो जवानी किसकी थी, शरीर की कि आपकी? तो यदि आप जवानी की बात कर रहे हो तो आपने देहात्म भाव का त्याग नहीं किया है। बचपन की बात करते हो तो आपने देहात्म भाव का त्याग नहीं किया है। बुढ़ापे की बात करते हो तो आपने देहात्म भाव का त्याग नहीं किया है। बुढ़ापे की बात क्या होती है? एक सज्जन ने मुझे पूछा, कलकत्ते की बात है, सुबह सुबह हम बैठे थे आराम से, कहीं से टपके, एकदम फटीचर छोटा सा टाइप, शॉर्ट शॉर्ट पहन करके, गोल्फ टोपी पहन करके टुक टुक कुरकु क्या आया। आई डोंट नो हु इज दैट पर्सन, कैन यू टेल मी व्हाट इज माय एज? टू अननोन पर्सन यू गो आस्क दिस क्वेश्चन इन द मॉर्निंग, कैन यू टेल मी व्हाट इज माय एज? देखा 3 साल की क्योंकि ऐसा प्रश्न ऐसा ही बेवकूफ को पूछ सकता है कि कोई व्हाट इज माय, नो नो नो, टेल व्हाट इज माय एज। तो मैंने कहा यू आर 81 ईयर्स यंग। जब मैंने ऐसा कहा 81 ईयर्स यंग, ही नियरली जंप, यू आर द फर्स्ट पर्सन हु हैज करेक्टली एस्टिमेटेड दैट आई एम 81 ईयर्स बट आई एम यंग। अब देखो क्या हो रहा है, 81 ईयर्स बिलोंग टू द बॉडी एंड ही हैज नो एक्सपीरियंस ऑफ ग्रोथ। तो क्या हुआ, साबुदाने की खिचड़ी। आध्यात्मिक साधना इस सूक्ष्म चिंतन से होती है, मैकेनिकली नहीं होती। यदि हमको समझ में आएगी बात कि जब हम भूतकाल की बात करते हैं तो हमारा देहात्म भाव अभी बना हुआ है, और जब तक के देहात्म भाव बन करके रहेंगे तब तक के हमने आज तक कुछ भी नहीं किया। खाया सकाळ धरणी से उगाज भार। देखो संतो, इसीलिए यहां कहते हैं तेजहा, फिर ये उल्टी सीधी करते रहेंगे, फिर यहां रोग वहां रोग हो गया, ये गर्मी चढ़ गई वो गर्मी चढ़ी, रिलैक्स करो ना। उसके बाद स्वेदश्च, फिर पसीना पसीना शुरू हो जाता है, या शून्यता, एकदम ब्लैंक हो गए, पता नहीं क्या हो गया। मुझे बड़ा डर लगता है स्वामी जी, जब भी मैं ध्यान के लिए बैठता हूं ना तो यही लगता है, समझो मैं लेविटेड ऐसे उड़ने लग गया हूं तो क्या होगा। तो हमने कहा देखो, डिपेंड्स वेयर यू आर सिटिंग। यदि चलते हुए फैन के नीचे बैठे हो, ऊपर उड़ रहे हो, तो और यदि पेड़ के नीचे बैठे हो तो पेड़ को लटकोगे। ये सब मन के खेल है, यही विक्षेप है, यही इसी को कहते हैं विघ्न, यही विघ्न है। आदमी को कोई नहीं कल्पना हो जाती है, समझो मैं मर गया तो क्या होगा। सिंपल बात, जब जिंदा है तो कुछ नहीं हुआ, तो मरने के बाद क्या होगा। ये सब मन के खेल है, इससे मत अपने आप को डराओ। तो एवं विघ्न बाहुल्यम त्याज्यम ब्रह्म विशारदैहि, या अनेक प्रकार के जो विघ्न होते इसको आप बिल्कुल महत्व मत देना, नहीं तो लाइट आया लाइट गया, आता ही नहीं लाइट बाद में, फिर घंटी बजी, अब घंटी बजती नहीं, अब फोन की घंटी बजती है। इस चक्कर से निकल जाओ, ये सब मन के खेल है।
लखनऊ में एक बहुत बड़े महात्मा हो गए, अभी नहीं रहे वो, उनको पापा जी कहते थे, और वो लाहौर में पैदा हुए थे, 1916 की बात है, फिर वो इधर में आ गए। जब वो छोटे थे तभी उनको एक दिन, कोई 7-8 साल के हो गए, ऐसा दिव्य अनुभव आ गया था कि उनको समझ में नहीं आ रहा था क्या है, लेकिन वो बहुत ही एकदम ऐसे मस्त हो गए थे, और फिर वो अनुभव चला गया, और फिर उसी अनुभव को प्राप्त करने के लिए वो जैसे पागल जैसे हो गए थे, छोटे थे तब से। और फिर उन्होंने भगवान कृष्ण को पकड़ा और इतने लग गए उनके साथ, तो उनकी ये स्थिति हो गई कि जैसे हम आपसे बात कर रहे हैं वैसे वो भगवान कृष्ण से बात करते थे। और ये सब करते करते फिर वो इंडिया में आ गए, फिर भगवान रमण महर्षि के पास पहुँचे, क्योंकि ये भगवान का दर्शन बात होने के बाद भी उनमें कृतकृत्यता का भाव प्रकट नहीं हुआ था, तो वो भगवान रमण महर्षि के पास पहुँचे, 3 दिन वहाँ रहे। भगवान रमण महर्षि कोई बोलते नहीं थे, लेकिन वो मौन भी नहीं थे, जिसको योगों में कहते हैं केवल कुंभक। देखो, तो उनके बाद 3 दिन रहने के बाद फिर इन्होंने कहा उनको, उनके साथ वॉक को जाते थे, कि भगवान मैं जैसे आपको देखता हूँ वैसे भगवान कृष्ण को भी देखता हूँ, बात करता हूँ, और इसके आगे क्या? तो उन्होंने कहा उसको छोड़ दो, ये तुम्हारी मन की भ्रांति है। उस दिन हमको ये बात सिद्धांत समझ में आई, जो अनुभव आके खत्म हो जाता है ये मन का खेल है। जिस अनुभव में प्रारंभ नहीं, मध्य नहीं, अंत नहीं, वो सत्य है। देखो, केवल शब्द का उच्चार करने से कुछ नहीं होता, अनादि अविकारी अनंत आत्मा, कहाँ ढूंढोगे आत्मा को? अपना ही स्वरूप है ये अनादि, हमको अपने जन्म का अनुभव नहीं है, अविकारी हमको अपने बढ़ने का अनुभव नहीं है, अनंत हमको अपने मरने का अनुभव नहीं है, यह जो नित्योपलब्धि स्वरूप ओहम आत्मा। देखो, और यहां स्थिति होने के बाद तो फिर गंगा गए तो गंगादास, जमुना गए तो जमुनादास, क्या फर्क पड़ता है? राम के मंदिर के राम राम को, कृष्ण के मंदिर कृष्ण कृष्ण को, क्या फर्क पड़ता है? लेकिन वहां भी ये उपासकों को डाउट कंफ्यूजन हो जाता है। एक यूपी की लड़की गुजराती के यहाँ शादी करी, यूपी माने जय श्री राम, गुजराती माने जय श्री कृष्ण। अब वो बेचारी परेशान, बोले स्वामी जी हमको जन्म से हम जय श्री राम करते, अब हमारे ससुराल में चारों तरफ कृष्ण कृष्ण है, तो मैं भगवान कृष्ण के सामने खड़ी रहती हूँ, लेकिन मेरे मन में जय श्री राम ही आता है, अब क्या होगा? हमें तुमको कुछ नहीं होगा, वो कन्फ्यूज होगा, यार मैं कृष्ण हूँ कि राम हूँ? यू रिलैक्स। यू डोंट गेट डिस्टर्ब। नहीं नहीं, आप तो हमेशा मजाक करते। हमने कहा मजाक की बातें तुमको समझ में आ, खोपड़ी खाली है तुम्हारी। सुनो, तुम क्या भगवान कृष्ण की जो श्रेष्ठ भक्त थी मीराबाई, उससे बड़े भगत हो क्या? बोले नहीं नहीं स्वामी जी, मैं उनके साथ कहाँ कंपेयर कर, मैंने उनको मालूम है उनका क्या मंत्र था, पायो जी मैंने कृष्ण रत्न धन पायो, ये राम रत्न धन पायो। इसी में फंसे रहते हैं, हमारा इष्ट राम है, हम कृष्ण की तरफ नहीं देखेंगे। एक सज्जन मुझे मिले थे जयपुर में, उनका आश्रम था, मुझे लेके उद्घाटन करने के लिए मैं गया वहाँ। वो कृष्ण के बहुत भगत थे, बोले स्वामी जी मुझे आपको इसलिए ले जाना है कि आप भी कृष्ण के भगत हो, मैं भी कृष्ण का भगत हूँ। गए, सब सब देखा, उनके मूर्ति वूर्ति, लेकिन आश्रम का नाम था राम जानकी आश्रम। हमने कहा ये क्या यार, ये राम जानकी आश्रम रख दिया, अंदर कृष्ण है। बोले क्या करूं, मेरे माँ बाप का नाम राम जानकी है, क्या करूं?
मुझे अपने माँ बाप के नाम से बनाना था इसलिए राम जानकी, लेकिन मुझे राम बिल्कुल पसंद नहीं है, रोते रहते हमेशा, कृष्ण मस्त है। देखो जैसे भगवान हमको ये ऐसे प्रश्न पूछते हैं बच्चे लोग, स्वामी जी भगवान राम हमेशा धनुष्य बाण लेकर खड़े हैं, शिव जी हमेशा वो त्रिशूल लेके खड़े और भगवान मुर्ग लेके खड़े, ऐसा क्यों? हमने कहा देखो भगवान राम जी के साथ उनकी पत्नी है, सेल्फ प्रोटेक्शन। शिव जी के साथ गौरी है, सेल्फ प्रोटेक्शन। कन्हैया के साथ पत्नी नहीं है, राधा जी है, इसीलिए मौज में है। देखो महाराज, जीवन में हल्के पुलके रहो, गंभीरता से कुछ नहीं होता। तो भाववृत्त्या ही भावत्वम, शून्य वृत्त्या ही शून्यता, ब्रह्म वृत्त्या ही पूर्णत्वम, तया पूर्णत्वम अभ्यसेत। तो भाववृत्त्या ही भावत्व, जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूर्ति न देख ही तैसी। ध्यान से सुनो, एक कन्या या स्त्री ईश्वर कार्या, ईश्वर की निर्मिति है। उसी स्त्री को जब उसके पिताजी देखते हैं तो स्त्री में कन्या का दर्शन होता है। उसी स्त्री को जब ये पतित पावन सीताराम देखते हैं तो भद्रकाली महाकाली का दर्शन होता है। उसी स्त्री को उसका पुत्र देखता है तो उसमें वहा शारदा माँ। तो ये तीन कहां से आई? क्या उस स्त्री से निकली है बाहर? जाकी रही भावना जैसी। अब हमने अपने को देह माना, ये भावना ही तो है और क्या है? अरे भावना ही करनी है तो अपने आप को परमात्मा क्यों ना माने? प्रैक्टिस दैट यू आर डिवाइन। कहीं दुख हो गया तो बोले मैं तो डिवाइन हूं यार, मुझे दुख कैसे हो सकता है? ट्राई इंस्टेड ऑफ दैट, वे सब पता नहीं आज जप ही नहीं हो रहा, नहीं होते छोड़ दो, क्या फर्क पड़ता है। इसलिए भाववृत्त्या ही भावत्वम, कभी भी हमको अपने अभाव का अनुभव नहीं आया। जो अभाव को अस्तित्व प्रदान करता है वो परमात्मा है। देखो शब्द श्री राम, शांति शब्द का अभाव, शब्द और शब्द का अभाव, इन दोनों को जो प्रकाशित कर रहा है ये दोनों के परे है। जागृत और स्वप्न भावात्मक है, सुषुप्ति और समाधि अभावात्मक है। इन दोनों प्रकारों को जो आधार देता है वो इन सब के परे है। इसीलिए भाववृत्त्या ही भावत्वम, शून्य वृत्त्या ही शून्यता। ये बुद्ध लोग इसमें शून्य में चले जाते हैं। सर्वम दुखम सर्वम दुखम, काहे का दुख है? सब आनंद ही आनंद है, कोई दुख नहीं है। देखो महाराज, यदि सुवर्ण के आभूषण बने हो तो उसमें मिट्टी कहां से आएगी? आनंदादेव खल्विमानि भूतानि जायन्ते, आनंदेन जातानि जीवन्ति। यह जगत भगवान ने आनंद से निर्माण किया है, फ्रस्ट्रेट होकर निर्माण नहीं किया। देखो तो यदि आनंद से निर्मिति हुई है तो उसमें दुख कहां से आया? द वर्ल्ड इज एक्सप्रेशन ऑफ ब्लिस, वेयर फ्रॉम द ब्लिस्टर्स हैव कम। सी फ्रेंड्स, यू कैन बी हैप्पी ऑल द टाइम, यू कैनॉट बी मिजरेबल ऑल द टाइम। देखो इसीलिए शून्य वृत्त्या ही शून्यता। अपने आप को ये मत समझना कि आई एम अनफॉर्चुनेट, सब कुछ है नहीं, सब कुछ है, क्यों नहीं है? भाववृत्त्या ही ब्रह्म वृत्त्या ही पूर्णत्वम, इसी प्रकार से अपने आप को परमात्मा स्वरूप है, यह दृढ़ता से लगे रहो मुन्ना भाई, छोड़ो मत। इसी को कहते हैं आध्यात्मिक साधना। ये ही वृत्तिम विहाय ना ब्रह्माख्याम पावनिम पराम वृथैवते तु जीवंती पशुभिश्च समानराहा। जो ये ब्रह्माख्या पावनिम वृत्तिम विहाय जीवंती, जो व्यक्ति इस अहम ब्रह्मास्मि
वृत्ति का त्याग करके अपने आप को पापो हम पाप कर्मा हम मैं स्त्री मैं पुरुष मैं जवान मैं बूढ़ा इसमें फंसे हैं उनको कहते पशुभिष्ट समान रहा वो पशु है। देखो पशु माने क्या पश्यति इति पशु न थिंकति थिंकते नहीं वो जो देखा खा लिया अरे यार कुछ और भी है ना बा देखो तुमने ये माला मैंने किसी को दी तो हम कितना आदर से रखेंगे ओ स्वामी जी ने दी है माला इसको भैंस के संग रख दी तो शुरू देखो महाराज पूरा जीवन हमारा इसी में गया है अपने इस परमात्मा स्वरूप को पहचानना यही जीवन का एकमात्र प्रयोजन है। जीवन निष्काम होना चाहिए निष्प्रयोजन नहीं होता जीवन। तो प्रयोजन क्या है भगवान ने हमको आनंद को प्रकट करने के लिए बनाया है जैसे ये माइक माइक का अपना कुछ प्रयोजन नहीं है ये माइक के माध्यम से जो बोल रहा है वो चाहता है कि उसकी आवाज सबके पास पहुंच जाए माइक आपको कोई प्रयोजन नहीं। इसी प्रकार से हम सभी के सभी भगवान ने निर्माण किए हैं प्रयोजन उनका है हमारा कोई प्रयोजन नहीं। तो फिर हम क्या करें इस माइक के जैसे परफेक्ट रहे। कई बार होता है ना पहले दिन जैसे हुआ था ये माइक जो है इलेक्ट्रॉनिक ओंकार करता है बीच में ओम या कई बार ये माइक अपना गला साफ करता है खर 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 तो जब ये माइक स्वयं बोलने लगेगा तो हम इसको फेंक देंगे ना और यदि ये माइक फिट है तो वो उसका आदर होगा रखेंगे ध्यान से सुनना। इसी प्रकार से जब हमारे माध्यम से परमात्मा प्रकट होते हैं तब उसको भक्त कहते हैं और उसके अंदर से परमात्मा की जगह में पापो हम पाप कर्मा हटाओ इसको इसीलिए आध्यात्मिक साधना का तात्पर्य हम अपने आप को इतना लायक रखें कि भगवान हमको चूज करे प्रकट होने के लिए। देखो जैसे मुझे समझो कुछ खाना है घर में तो मुझे खाना है तो मैं जाकर के महेश को थोड़ी पूछूंगा उसको मालूम ही नहीं कुछ कहाँ क्या है तो जो लायक है उसी को पूछूंगा ना जो मेरा काम कर सकता है। इसी प्रकार से भगवान देखते हैं अपना कार्य करने के लिए कौन लायक है। देखो संतो तो जितने हम लायक होंगे उतना हमारे माध्यम से प्रभु प्रकट हो गए। लायक होना माने क्या खाली रहना अंदर भी कितना भरा हुआ है काम क्रोध लोभ मोह मद मात्सर्य। देखो आज हम गए थे कि यहां खाने के लिए दोपहर को तो उन्हें खाना खा के निकल पड़ेंगे लेकिन कुछ कारण से लेट हो गए वहाँ तो लेट हो गए तो मेरी झपकी आ रही थी बोले स्वामी जी आपके लिए हमने बना के रखा है आप आ रहे थे इसीलिए आज हमने दो चार दिन पहले उन्होंने नया बिस्तर रखा है नई बेडशीट रखी है और नया रजाई रखी है और जो खाना बनाया था जब तक के स्वामी जी नहीं खाएंगे घर में कोई नहीं खाएगा सबके सब परेशान होकर के खड़े हुए थे। जिसके प्रति आदर सम्मान भाव होता है उसके लिए हम सब बढ़िया रखते हैं ना सब कचरा निकाल दिया। इसी प्रकार से यदि प्रभु को हमारे माध्यम से प्रकट होना है तो वैसे अपने हृदय को बनाना है ना। देखो नहीं तो वही पोछा लगाने वाले कपड़ा स्वामी जी मुंह पोछ लो देखो संतो अपने को खाली करना है और खाली यही कचरा जो भरा हुआ है काम क्रोध लोभ मोह मद मात्सर्य सो वृथै वते तु जीवन्ति पशुभिश्च समार्था ये तो वृत्तिं विजानन्ति ज्ञात्वा वै वर्धयन्ति ते वै सत्पुरुषा धन्या वन्द्यास्ते भुवनत्रये।
अंतिम जो विषय है इसको हम कल के पूर्णाहुति में पूरा करने का प्रयत्न करेंगे, बाकी हरी इच्छा। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम। श्री गुरुभ्यो नमः। हरि ओम।